हेलो फ्रेंड्स, आपने फर्स्ट पार्ट में ई टू एफ तक मैंने आपको कीबोर्ड का शॉर्टकट कीज बताई थी। अब नेक्स्ट हम जी का आज करेंगे। जी का देखिए, जी कंट्रोल जी से क्या होता है? गो टू स्पेसिफिक पेज। कंट्रोल एच रिप्लेस टेक्स्ट। कंट्रोल आई कंट्रोल आई क्या होता है? इटैलिक टेक्स्ट। कंट्रोल जे क्या होता है? जस्टिफाई। कंट्रोल क्या होता है? ओपन इंसर्ट हाइपरटेक्स्ट विंडो। क्या होता है? हाइपरटेक्स्ट विंडो। कंट्रोल एल क्या होता है? लेफ्ट अलाइन टेक्स्ट। क्या होता है? लेफ्ट अलाइन टेक्स्ट। नेक्स्ट होता है कंट्रोल एम, इंडेंट अ पैराग्राफ फ्रॉम द लेफ्ट। ओके, थैंक यू।